वाटरफॉल का मजा लेना है तो चलिए आज एक ऐसे ही वाटरफॉल से मिलते हैं जो छुपा है धरमपुर में। सूरत से धरमपुर तक तो आप बिना पूछे पहुंच जाओगे, लेकिन धरमपुर से किसी को पूछना पड़ेगा कि भाई पेंढा गांव किधर है। और अगर आप किसी को पूछना नहीं चाहते तो कोई बात नहीं, हम वहीं जा रहे हैं, आप भी हमारे साथ चल दीजिए। बिलपुरी के रास्ते आगे बढ़ते हुए धामणी वाले रास्ते पे जाना है। वाटरफॉल पेंढा गांव में है। धरमपुर से पेंढा की 30 किलोमीटर की दूरी है, जो कि बड़ी मजेदार है। यहाँ रास्ते में एक व्यू पॉइंट है, थोड़ी देर आराम कर सकते हो। हनुमान जी का मंदिर भी है, दर्शन भी कर लेना। आगे बढ़ते हैं। बीच में प्यारे प्यारे गांव भी है, जिसमें मुस्कुराते हुए बच्चे बिना कुछ किए ही आपका दिल जीत लेंगे। अब सफर में पार नदी लास्ट तक आपके साथ साथ चलेगी। अगर पेट्रोल की प्रॉब्लम हुई तो चिंता मत करना, रास्ते में बनी दुकानों में मिल जाएगा। हमें ज़रूरत पड़ी थी इसलिए कह दिया। और ये आ गए हम पेंधा वाटरफॉल। ये रोड है और उसके बगल में ही वाटरफॉल बहता है। चलो नीचे उतर के नज़ारा देखते हैं।
इसे जानकी धोध के नाम से भी जाना जाता है। रोड के एकदम साइड में ये वाटरफॉल है। यहाँ पे बहुत ही कम लोग आते हैं क्योंकि ये इतनी फेमस जगह नहीं है, लेकिन बहुत ही शांत और खूबसूरत जगह है। ये वाटरफॉल बारिश के मौसम में ही एक्टिव रहता है। जिसे चलना अच्छा नहीं लगता उसके लिए बेस्ट प्लेस है। यहाँ आप नहा भी सकते हैं। ऊपर पत्थर फिसलन वाले हैं तो ध्यान रखना। ये वाटरफॉल का पानी पार नदी में मिलता है। पार नदी और ये सुंदर वाटरफॉल का नज़ारा आपका दिन बना देगा, ये पक्का है। बस एक अर्ज बार बार, गंदगी ना करें, गांव वालों को सहयोग करें। मिलते हैं एक नई खूबसूरत जगह पे।